मुझको पढ़ने का बहुत सौक था कास उसका चहरा किताबों के पन्नों के जैसा होता मैला होता मगर सच्चा होता और ये आज के समाज के उपर मैंने कुछ लिखा है जो आपको सभी को रिलेट करेगी समझ भी आएगी तो लिखा है ऐसे कि ये चहरे के दाग को छुपाने की खातिर एक चहरे पे कई चहरे लगाते हैं लोग हकीकत चुपाते हैं नई कहानिया बनाते हैं लोग पहले सब्दों से थे अब आँखों से भी जूट कह लेते हैं लोग एक चहरे पे कई चहरे लगाते हैं लोग खुद के घरों की दिवारों में दरारे हैं फिर भी दूसरों के घर में छाकते हैं लोग एक चहरे पे कई चहरों की परत दर परत चढ़ाते हैं लोग ताजुप की बात है ये ताजुप की बात है खुद की पतलून फटी है फिर भी एक दूसरे को देख हसते हैं लोग और एक लिखा है एक व्यांग आत्मक है थोड़ी लंबी है सुनिएगा गौर से तुम बिहार की बारिस की जैसी हो परिये तुम सुखे में भी बाड का नुभव हो परिये चार बूंद भर आती हो फिर थमसी जाती हो तुम मौसम में आना भूल गई हो सायद रस्ता ठिकाना भूल गई हो सुना है मेरे घर को छोड़ सबके घरों को भिगा के जाती हो मुझे सिर्फ उमीदों तले बांध जाती हो सायद तुम्हें ये खवर नहीं तुम्हारे इंतजार में तो उमीदें तूट जाती है सारे अर्मान बिखर जाते हैं आखों के सपने भरी दुपहरी में अस्त होते हैं जैसे बिहार में बारिस के मौसम पस्त होते हैं बिहार की बारिस की पहली बून जब आती है वो पहले चुम्बन का एसास साथ ले आती है अब तो ख्वाब का आना कम हो गया है लगता है बिहार में बारिस का आना जाना बंध हो गया है जैसे बिन बरसात बिहार में बाढ आ जाता है वैसे ही कभी कभी मेरे प्रिये के हिर्दे में प्यार उमड आता है ततपस्चात मेरे और बिहार के हलात कुछ एक जैसे होते हैं ना कुछ बचा होता है ना कुछ डुबा होता है जिंदगी फसा फसा रहता है तुम बिहार की बारिस की जैसी हो परिये तुम सुखे में भी बाड की जैसी हो परिये